एक दिन स्कूल में टीचर ने बच्चों से सवाल पूछा, बच्चों बताओ चांद पर कौन रहता है। बच्चों ने उत्साह से जवाब दिया, कोई नहीं सर। टीचर ने मुस्कुराते हुए कहा, गलत जवाब, चांद पर तो मेरी दादी रहती हैं। यह सुनकर पूरी क्लास हंस पड़ी, लेकिन कुछ बच्चे यह सोचकर उलझन में पड़ गए कि सर मजाक कर रहे हैं या सच बोल रहे हैं। बच्चों ने यह बात अपने घर जाकर माता पिता को बताई। अगले दिन गुस्से से भरे माता पिता स्कूल पहुँचे और प्रिंसिपल से शिकायत की, आपके टीचर हमारे बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, चांद पर अपनी दादी को बसा रहे हैं। यह सुनकर प्रिंसिपल ने जो जवाब दिया उसे सुनकर माता पिता के होश उड़ गए। रुको, आगे सुनने से पहले तुम्हें कल किसी से पैसे मिलेंगे, और अगर तुमने अगले 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया तो 3, 2, 1, go! अब सुनो, प्रिंसिपल ने कहा, पहले आप अपने बच्चों की 3 महीने की फीस जमा करें। जब तक फीस जमा नहीं होगी तब तक टीचर की दादी चांद पर ही रहेंगी।